ये देख लो भाई। ओ बेटा अभी तेरे से भी अच्छा है रिजल्ट तो यार। सो हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू माय अनदर व्लॉग। भाई का हाथ देख लो और आज है संडे और फंडे। बाहर का मौसम दिखा रहा हूँ भाई आज। भाई वही आंटी मिल गई मुझे जो मेरे से कह रही थी मेरा व्लॉग तो नहीं बना रहा तू कहीं। मैं तो ऐसे एंगल चेक करो, मेरा मुंह सही आ रहा नहीं आ रहा। अगर ऐसा सही होगा तो आप सही ऐसे करेंगे, ऐसे सारे व्लॉगर तो ऐसे ही करते हैं। तो कल का व्लॉग भी एडिट करना है भैया। मैंने कल का व्लॉग देखा, बाजार गया था बस मैं। कितने सेकंड की क्लिप थी वो? एक 2 सेकंड की क्लिप थी और एक 3 सेकंड की क्लिप थी बस। और कल मैं इतना ही बना पाया। और वो कुछ जा रहा था, डंडे ढोल वोल बज रहे थे, तब खोला मैंने कैमरा। नहीं तो मुझे होश ही नहीं है भाई, पता नहीं क्या हो रहा है यार। ये तो पहले से याद है, मैंने पहला व्लॉग 15 मिनट का डाला था। वही कहते हैं ना, पहले कुछ। अब तो मैंने ब्लॉग बनाने का मन भी नहीं करता और तुम्हारा देखने का भी नहीं करता होगा, सही बताऊं तो। भयंकर गाइस, तुम्हारे भाई नहा धो के ऑल सेट यार। मैंने वीडियो देखी, फ्रेम अच्छा नहीं आ रहा, अजीब सा ही जूम सा लग रहा है। फिलहाल तो मैं कर रहा हूँ नाश्ता, अभी फिर अंकिता के घर जाते हैं। भाई का नाश्ता देख लो, ये बिस्किट कहाँ छुपा है, ये वो है उसकी सब्जी। अबे बीन्स न्यूट्रीला मतलब। जैसे कि कहा था अंकित भाई के घर जाएंगे, वहीं है अभी तो घर को। एक हाथ से बोल रहा, अबे तो उठ ही नहीं रहा यार, हाथ से पकड़ता हूँ। अबे यार नहीं हो रहा भाई। अंकित भाई अभी अंदर गए अपने दूसरे वाले कमरे में, मैं अकेले बैठा हूँ। भाई कल से तो मेरे को वर्कआउट करने जाना है भाई। वर्कआउट एक खतरनाक सी वीडियो बन रही है अलग से, वो देखना तुमको मजे आ जाएंगे भाई, मजे एकदम। कब बनेगी वो वीडियो आएगी अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर या अक्टूबर में आएगी। नवंबर के शुरू में, अक्टूबर के लास्ट में। और जो वीडियो इतनी कैंट बनेगी ना, मजा आ जाएंगे। अल्मोड़ा कैंट नहीं, पंजाबी में नहीं कहते कैंट, उसका मतलब मुझे खुद नहीं पता। गाने मस्त लगता है वही। और कल का ब्लॉग एडिट करना है। हाँ दोस्तों, तो 2 ही सेकंड की क्लिप हो कि ब्लॉग आओ। चलो भाई क्या बोलते हैं उसको, इंट्रो और आउट्रो में ख़त्म कर देता हूँ ब्लॉग। क्या ही कहेगा यार, जब है ही ऐसा तो क्या ही कर सकता हूँ मैं, खुद ही बता दूँ। बाहों में आ जाओ, सपनों में खो। कॉपीराइट आ जाएगा, बंद करो। यस भाई, मेरे फोन में वाइड एंगल भी है बेटा। अरे अल्ट्रा वाइड में जूम नहीं होता क्या? तो अंकित भाई मेरा टेस्ट चल रहा है, जब रिजल्ट आएगा तब दिखाऊंगा मेरा रिजल्ट। ये देख लो भाई। ओ बेटा अभी तेरे से भी अच्छा है रिजल्ट तो यार। अब 2 लाइन लिखोगे ऐसे होगा। मैंने पूरा पैराग्राफ मार लिया। इससे मतलब नहीं है, तेरी तेरे से अच्छा है। बेटा ग्राफ भी पूरा 51% है। और मेरे 3 है, तुम्हारे 4 में चीटिंग पैसे दे रखे भाई ने। एंकल अबे टफ वाला करते हैं, चल में एंकल। तेरे से भी सही है। अच्छा इस बार 70 मेरा यार महंगा घटते जा रहा है। पहले 71 था, तुम्हारा 81 आ जा रहा। यार घंटा 96 देख लो भाई, 96 लिखा है वहाँ। ओके भाई, जीत गए हर बार। 5 हुआ है, 5 मैं सही लिख रहा हूँ ना बट और मैं गलत लिख रहा हूँ। भाई की सच्चाई देख लो, 1 लाइन लिख रहे और हटा के दे रहे। उसी में एक में कोई 1 लाइन लिख के 99 नहीं आएगा तो क्या आएगा? तू भाई ब्लॉग स्पीड देखना भाई की स्पीड देखो। 75। अबे 21 वो WMP की देख रहे हो? अपनी 7 5 आ रही 2 11 12 15 तक का है वे 22 ही क्यों आ रहा? इतनी मुश्किल से लिखा था। अब देख गॉइस हिंदी आ रहा हो भयंकर। ऐसे में आ रहा हूँ, मच्छर ने परेशान कर दिया भयंकर। अभी नीचे इतने 2 क्यूट पपीज थे ना भाई, मजा आ गया उनको देख के। मेरे दोनों हाथ में जार थी, पीछे कार आ रही थी, जार खाली थी, बना लेता बट दिमाग खराब। नीचे जाते वक्त दिखनी है तब आएगा ना मजा।
अभी तो मुझे रोड जाना है, अभी अकेला आ रखा हूँ, कोई नहीं मेरे अगल बगल, अलोन बट हैप्पी बल। भाई टाइम बता देता हूँ, 11:53 हो रहा है। अभी मैंने कल आज का व्लॉग डाला, मतलब 8 मिनट बचे थे 365 डेज टूटने में। भयंकर मेरा फ़ोन स्विच ऑफ, जिससे हॉटस्पॉट लिया था, और 90 MB का ही होता है ना व्लॉग अपलोड, छोटा बना रहा हूँ 1 मिनट 2 मिनट का, तो कम का ही होता है। तो वो 85 में रुक गया, 5 बचे थे, मैं खुद से बड़ा नहीं टूटेगी 365, स्विच ऑफ होना बैंक का। फिर फटाफट से ऑन चार्ज लगाया, फिर अभी वीडियो अपलोड करके थोड़ी चैन से सांस मिल रही है, ले लेता हूँ। हाँ तो अभी अभी करते हैं इंग्लिश का काम। आज का ब्लॉग तो थोड़ा लंबा बने, मुझे ऐसा लग रहा है, पता नहीं क्यों, बढ़िया ही है। भाई एक दादा थे, कह रहे ये स्कूल जाता तो रोज है, इसका काम पूरा नहीं रहता यार। इनका मेरा फ़ोन ख़राब था ना, उसमें ग्रुप में काम आ रहा था तब। इसमें 15 पन्ने बचे हैं भयंकर, बस 15 पन्ने फटाक से करके मिलते हैं, फिर ब्लॉग एंड करेंगे। भाई अब नहीं हो रहा काम, 12:06 काम तो करूँगा, 13 पन्ने बचे हैं। 12:06 हो रहा है, 1 बजे तक करूँगा, फिर सो जाऊँगा। पहले एडिटिंग करता हूँ, फिर जब तक एडिटिंग में जब वो प्रोसेसिंग होती है ना, उसमें 1 घंटा लगता है या आधे घंटे, तो जब तक फटाक से हो जाएगा। तो अभी करता हूँ व्लॉग एंड, होप करता हूँ वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करके सब बता देना। गंदी लगी हो तो भी बता देना, कमेंट खुले रहते हैं। तो बस भाई, बस कितना बोलूँगा। गुड नाइट, टेक एंड बाय।